नाना इधर पीछे पीछे नाना भाई संदेश नाना भाई नाना इधर पीछे पीछे आज़ादी का अमृत महोत्सव 75वां आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, जिसमें राष्ट्रीय एकता दिवस के संदर्भ में सरदार वल्लभ भाई पटेल की जन्मतिथि के संदर्भ में लेह से स्टार्ट करके पटेल म्यूजियम जो बना है, जहां पर सरदार पटेल की बड़ी प्रतिमा लगी हुई है, वहां तक साइकिल रैली निकाली जा रही है आईटीबीपी के द्वारा। इसी संदर्भ में नेशनल इंटीग्रेशन के संदर्भ में और पूरे देश को एक साथ जोड़ने की इस योजना के संबंध में राजस्थान पुलिस में अजमेर पुलिस के द्वारा एक सम्मान समारोह समझ लीजिए आपसे इसका आयोजन किया गया अजमेर में, जिसमें इनके साथ में बैठ के इनसे बात की गई, इनका सम्मान किया गया और इनको यहाँ से आगे रुखसत किया जा रहा है। उम्मीद यही है कि पटेल के उद्बोधन की पूरे भारतीय हर व्यक्ति अपने आप को स्वतंत्र समझे और लोगों को बताए कि आप स्वतंत्र हैं और उनकी स्वतंत्रता के लिए प्रयास करें। इस संदर्भ में ये रैली एक बहुत बड़े मायने के साथ में रवाना हुई है और हम शुभकामनाएं देते हैं कि बहुत ही जल्द और सकुशल वहाँ पर पहुँचे और श्रद्धांजलि वहाँ पर अर्पित करें। पुलिस महानिरीक्षक महोदय अजमेर रेंज का पुलिस अधीक्षक श्री मुकेश जी का मैं आभार प्रकट करता हूं कि इन्होंने हमें इतना सम्मान दिया। हमारी रैली जो कि मुकेश साहब ने बताया कि लेह से स्टार्ट हुई थी, दिल्ली में ये 30 सितंबर को पहुंची और 4 से हमने दिल्ली से कवड़िया की यात्रा प्रारंभ की और आज हम यहां पे बिरला वाटर पार्क में उपस्थित हुए हैं। यहां पे हमें जो सम्मान दिया गया ये हमारे जवानों का आगे का सफ़र तय करने में मनोबल को ऊंचा करेगा और हम बहुत ही आभारी हैं। इसके साथ साथ मैं ये बताना चाहूँगा कि ये हम जो 75वीं वर्षगांठ जो 2022 में हमारा देश मनाने जा रहा है, इसके लिए हमने आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाने का फ़ैसला किया है, जिसमें आईटीबीपी के द्वारा एक साइकिल रैली के तौर पे लद्दाख से स्टार्ट की गई, जिसमें हम जो भी एरिया वहाँ पे लोकल पॉपुलेशन रास्ते में आ रही है, वहाँ पे जो भी फ्रीडम फाइटर्स या कोई भी मार्टियर्स, चाहे पुलिस का हो चाहे किसी भी बल का हो, उनके जो भी पूर्वज हैं या उनके डिसेंडेंट हैं, उनको हम फेलिसिटेट कर रहे हैं और हम ये संदेश दे रहे हैं लोकल पॉपुलेशन को कि जैसे फोर्सेस का योगदान है या फ्रीडम फाइटर्स का योगदान रहा हुआ है आज़ादी को लेने के लिए, एक नागरिक होने के नाते हमारी भी एक भूमिका बनती है कि देश की एकता अखंडता को बनाए रखने के लिए या देश के विकास को करने के लिए हमारा क्या भूमिका रहेगी और जिसमें हमें बखूबी निभाना चाहिए। हम लेह के घोघरा से स्टार्ट हुए थे, हिमाचल से निकलते हुए हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, अब हम राजस्थान में एंटर कर चुके हैं। हमारा अगला जो स्टेशन है वो खारबा में है। यहाँ पे आज हम नाइट हॉल्ट करेंगे और अगले दिन हम वहाँ पे लोकल पॉपुलेशन के साथ वहाँ पे उनकी अवेयरनेस के लिए एक प्रोग्राम का आयोजन करेंगे। इसका समापन केवड़िया में होगा। यहाँ पे सरदार वल्लभ भाई पटेल की स्मृति लगाई गई है।
वहाँ पे 31 तारीख को प्रधानमंत्री महोदय वहाँ पे पधार रहे हैं और राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में उस दिन को मनाया जाएगा। मैं डिप्टी कमांडर अजय शर्मा हूँ। मैं भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल का अधिकारी हूँ और जोधपुर में पोस्टेड हूँ। रैली में कितने जन शामिल हुए? रैली में कुल 23 साइकिलिस्ट हैं जिसमें एक अफसर है।